ओके सो आई एम स्टार्टिंग विद दिस चैप्टर चैप्टर नंबर टू बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चिल्ड्रन येस्टरडे आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी इन डिटेल अबाउट द प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन दैट कीप्स ऑन चेंजिंग टिल डेट ओके बेटे सो हियर द मोस्ट एक्सेप्टेड प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन और द स्कीम ऑफ क्लासिफिकेशन ठीक है जो अभी तक बहुत अच्छे से एक्सेप्ट किया जाता है That system of classification was popularly known as the Five Kingdom system of classification, and it was given by the scientist R. H. Whitaker in the year 1969. But before this, as you have also studied in social science too, that different civilizations they come at different times in the world history. सो जैसे जैसे वो कहते हैं कि अलग अलग सिविलाइजेशंस आई हैं वैसे वैसे द ह्यूमंस दे हैव मेड अटेम्प्ट्स टू क्लासिफाई द लिविंग ऑर्गेनिजम्स एट देयर ओन ठीक है तो डिफरेंट पीपल्स दे हैव मेड डिफरेंट काइंड ऑफ अटेम्प्ट्स टू क्लासिफाई ऑर्गेनिजम्स अकॉर्डिंग टू देयर नीड्स सो वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई वॉन्ट टू डिस्कस विद यू दैट अर्लियर व्हेन द अटेम्प्ट्स वर मेड to classify the living organisms so those attempts were not based on a scientific kind of attitude theek hai scientific criterion jo hai uske andar use nahi kiya gaya tha to jaise maine aapko describe kiya ki any of the person theek hai is made attempt regarding this classification so whenever the attempts were made for the first time the criteria is not purely scientific in nature but it is arise out of the need of the organism theek hai particular organism jo hai uski hame kitni zarurat hai apne use ke liye on the basis of that the earlier people they did the classification and what are the needs on the basis of which they classify the living organisms so three things they generally consider at that time number one is according to the food ठीक है नीड ऑफ द फूड दैट व्हाट एवर लिविंग ऑर्गेनिजम्स दे एक्ट एज अ सोर्स ऑफ फूड फॉर देम अनदर थिंग इज दोस लिविंग ऑर्गेनिजम्स व्हिच आर प्लेइंग अ सिग्निफिकेंट रोल इन प्रोवाइडिंग शेल्टर टू अस एंड द थर्ड थिंग इज द नीड दैट इज अराइजेस बिकॉज ऑफ क्लोथिंग ठीक है देयर मे बी सम ऑफ द प्लांट स्पीशीज दैट आर द सोर्स फॉर अवर क्लोथिंग सो एज यू नो दैट देयर आर थ्री बेसिक नेसेसिटीज इन द लाइफ ऑफ ए ह्यूमन बींग These are food, shelter, and clothing. So earlier attempt that was first made by these people, it is not a scientific criteria on the basis of which they classify the living organism, but they classify the living organism on the basis of the general needs. And these needs are food, shelter, and the clothing. Okay, but so later when we studied about classification, what you see? That there was a scientist and his name was Aristotle. So you have heard the name so many times. So this person Aristotle was the first person who made the classification of the organism by adopting the criteria of size. ठीक है, he took scientific basis for the classification. And what is the special thing about this Aristotle system of classification? That he used the simple morphological features to classify the species of plants as well as the animals. Okay, bete. So on the basis of these simple morphological features, he classified the plants mainly into three categories. What he said that some of the plants may be trees, कुछ plants जो हैं वो shrubs हो सकते हैं and कुछ plants जो हैं वो herbs हो सकते हैं. ठीक है, you have studied in your classes so many times that how can we differentiate trees from shrubs and herbs. ठीक है, तो एक जनरल सी अगर मैं बात करूं तो herbs जो हैं वो थोड़ा सा अगर उसकी हाइट की हम बात करें तो छोटे रहते हैं ये प्लांट्स, इनके जो स्टेम होते हैं वो फॉलो होते हैं, वीक होते हैं. अगर हम श्रब्स की बात करें तो श्रब्स जो हैं उनकी हाइट जो है वो ट्रीज और हर्ब्स के इंटरमीडिएट होती है. And there, you can say stems. There is not a single stem present in a shrub. So more than one stems they are generally seen in case of shrubs. ठीक है? तो अगर हम trees की बात करते हैं, तो trees जो हैं वो काफी ज़्यादा height रख सकते हैं. And they have a single stem. And later stages, this stem it undergoes the process of wood formation, and later it is known as a trunk.
So this Aristotle, he classified the plant into three types: trees, herbs, and shrubs. Okay, he has also divided the animals on the basis of the color of the blood that is found in them. So what he said, there are some animals which have red blood, okay, that is generally present in their body, and there are some of the animals jinme ki red blood nahi hai. So usne kaha ki kuch animals jo red blood wale hain unko hum ek group mein rakh sakte hain. And there may be some of the animals jisme ki red blood nahi hai, so they constitute the second group. Okay, you have also learned in your previous chapter, I have explained you about the two kingdom system of classification. So after the scientist Aristotle, okay bete, so Aristotle system, here I have written the main points of the Aristotle system. So there was another system that comes after Aristotle system of classification, and that is the two kingdom system of classification. So as you know that this system of classification was given by the scientist Carolus Linnaeus, and according to the scientist that there are two kingdoms in this system. You know that these kingdoms may be kingdom Plantae and kingdom Animalia. Okay but so there are so many demerits that are associated with this two kingdom system of classification. तो उसमें से कुछ डीमेरिट्स जो है वो हमने याद रखनी है. तो फर्स्ट ऑफ द डीमेरिट इज दैट द सिस्टम डिड नॉट डिस्टिंग्विश बिटवीन द यूकेरियोट्स एंड द प्रोकेरियोट्स. ठीक है बेटे, लाइनस ने ये सिस्टम दिया था और उसके बाद उसने कहा कि कुछ मेंबर्स जो है वो किंगडम प्लांटी के अंदर आते हैं और कुछ जो है वो किंगडम एनिमेलिया का पार्ट है. What is the main thing about this system that he has not distinguished between the prokaryotic and the eukaryotic organisms? Okay, bete, can you give me one feature of a prokaryotic organism, children? Yes, bete. It lacks an identified nucleus. Yes, a well-defined nucleus is not seen in case of prokaryotic organisms, and membrane-bound organelles are also not there. Okay, bete. So what is the main demerit that is associated with this system, that jab bhi usne classify kiya logos organisms ko, to usne is baat ka dhyan hi nahi rakha ki kuch organisms jo hain wo prokaryotes ho sakte hain aur kuch eukaryotes hain aur unme kafi zyada variations hain. Theek hai bete, well defined nucleus or membrane bound organelles are not present in prokaryotes, but in case of eukaryotes a well defined nucleus is there, and also the membrane bound organelles are also present. Also, he has not considered that some of the organisms may be unicellular and some are multicellular. So he put together both the unicellular as well as the multicellular organisms together. Okay. Another very important thing is he is also not considered that some of the organisms, they are photosynthetic autotrophs and some are the heterotrophic organisms. They are non-photosynthetic. For example, he has put algae and fungi together. ठीक बेटे, तो अगर हम एल्गी की बात करते हैं तो एल्गी जो है उसके पास ग्रीन कलर पिगमेंट है, क्लोरोफिल है, ही इज एबल टू डू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. सो ही इज यू कैन से एल्गी इज ऑटोट्रॉफिक इन नेचर. देन व्हाट अबाउट फंजाई? ठीक है, फंजाई की अगर हम बात करें तो फंजाई जो है वो ट्रूली हेटरोट्रॉफ्स होते हैं. ठीक है, फंजाई जो है वो क्लोरोफिल पिगमेंट नहीं रखते, इसलिए वो फोटोसिंथेसिस कर ही नहीं सकते हैं. तो हाउ कैन बी पुट बोथ द फोटोसिंथेटिक and the heterotrophic organisms together? So this is a big fall that was done by the scientists at that time. Okay bete, another very important thing is he, as he has done so many mistakes, theek hai, so later on so many other people who come after this scientist, when he observed the points that were given by the scientist in his system of classification, so kafi sari jo hai usme exceptions jo hai wo dekhi gayi. तो इसलिए टू किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन जो था वो ज्यादा टाइम तक जो है वो नहीं चल सका. एंड इट इज नॉट फाउंड टू बी अ, यू कैन से, एडिक्वेट काइंड ऑफ सिस्टम. ठीक है, अ परफेक्ट काइंड ऑफ सिस्टम विच नीड टू बी मूव फॉरवर्ड. तो देयर आर सो मेनी साइंटिस्ट हु हैव ऑब्जेक्ट ऑन दिस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. सो आफ्टर दिस टू किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, there was another system of classification that came into existence in the year 1969, and that system was known as the five kingdom system of classification. Okay bete, so before framing this five kingdom system of classification, some of the points, theek hai, were taken in account by those scientists who object the two kingdom system of classification. So these points are given in your book, so have a look.
तो उसमें सबसे पहले वो कहता है कि फाइव किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को बनाने से पहले जिन पॉइंट्स को कंसीडर किया गया था, द फर्स्ट अमंग दीज इज ग्रॉस मॉर्फोलॉजी. ओके बेटे, व्हाट द साइंटिस्ट दे हैव डिसाइडेड दैट वी शुड टेक इनटू अकाउंट द होल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स ऑफ ए पर्टिकुलर स्पीशीज, वेदर इट इज ऑफ द प्लांट और द एनिमल. ओके, अनदर थिंग दे हैव कंसीडर्ड हियर इज द नेचर ऑफ द सेल वॉल. ठीक है, व्हाट टाइप ऑफ सेल वॉल इज देयर, व्हाट इज द केमिकल कंपोजिशन ऑफ द सेल वॉल, इज द सेल वॉल मेड अप ऑफ सेलुलोज, is the cell wall made up of chitin or it may be made up of some another type of complex carbohydrate. So iske basis pe unhone bataya. And third thing is mode of nutrition. What is actually the mode of nutrition of an organism? Whether the organism is a pure autotrophic in nature. Okay, agar hum autotrophs ki bhi baat karte hain to kehte hain ki autotroph bhi to kai tarah ke ho sakte hain. Kya organism photosynthetic autotroph hai ya organism chemosynthetic autotroph hai? ठीक है बेटे, दोनों में डिफरेंस यही है कि जो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स होते हैं ना, दे डू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस विद द हेल्प ऑफ क्लोरोफिल पिगमेंट इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट. एंड कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स दे जनरली यूज द सर्टेन टाइप ऑफ केमिकल्स फॉर सिंथेसाइजिंग देयर फूड. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल थायोबैसिलस. थायोबैसिलस ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स हैं और वो सल्फर को यूज करते हैं अपना फूड प्रिपेयर करने के लिए. ओके बेटे, तो उसके बाद वो कहते हैं कि इसके अलावा मोड ऑफ न्यूट्रिशन में उन्होंने ये भी देखा कि अगर हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है तो किस तरह का हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है, क्या उसमें मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो है वो होलोजॉइक है, क्या सैक्रोट्रॉफिक है, क्या पैरासिटिक है. ठीक है, व्हाट टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म इज दैट और कैसी उसकी न्यूट्रिशन है. एंड अदर थिंग इज हैबिटेट. ठीक है, हैबिटेट इज ऑल्सो कंसिडर्ड कि वेदर द ऑर्गेनिज्म इज यू कैन से इट इज एक्वेटिक टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म, इट इज अ टेरेस्ट्रियल वन और इट इज अ ऑर्गेनिज्म दैट इज यूनिक टू द यू कैन से डेजर्ट कंडीशंस, या फिर वो टुंड्रा रीजन से बिलोंग करता है या टैगा रीजन से बिलोंग करता है, वॉट एवर हैबिटेट दैट पर्टिकुलर स्पीशीज हैज. ओके थिंग, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज मैथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन. ठीक है, बिफोर फ्रेमिंग द फाइव किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, मैथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन इज ऑल्सो कंसिडर. Whether the mode of reproduction in the organism is a asexual one or it is a sexual one. ठीक बेटे, तो asexual में भी कौन सा method है उसका, क्या budding है, क्या binary fission है, क्या multiple fission है. ठीक है, या इसके अलावा कुछ और है, spore formation भी हो सकता है. अगर वो कहते हैं कि sexual mode है reproduction का, तो sexual method जो है उसमें भी किस level पे वो organism जो है वो present, क्या उसके अंदर gametes का formation होता है, क्या उसमें zygote बनता है, zygote से seed बनता है, embryo बनता है. ठीक है, कौन सी स्टेज पर है. तो उसके बाद देखिए another thing जो उसने consider की कि not only these features, he has also considered the evolutionary relationships of different species. Evolutionary relationship की जब भी हम बात करते हैं ना, तो we have used one term and that is known as phylogeny. ठीक है बेटे, phylogeny, that is phylogeny, phylogeny means evolutionary history of an organism. उसने ये भी find out करने की कोशिश की अपना system frame करने से पहले कि particular जो species है उसका origin कहाँ से हुआ है. ठीक है, कौन से plant या कौन से animals जो है उसके nearby ancestors हैं. तो ये पांचों पॉइंट्स जो हैं उनके बेसिस पे उन्होंने ये सिस्टम दिया. कौन कौन से पॉइंट्स थे, नंबर वन ग्रॉस मॉर्फोलॉजी, ठीक बेटे, नंबर टू इज नेचर ऑफ द सेल वॉल, देन मोड ऑफ न्यूट्रिशन, देन हैबिटेट, देन मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन एंड देन एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स. ऑन द बेसिस ऑफ दीज पॉइंट्स, व्हेन दे कंसीडर दीज पॉइंट्स ऑन द बेसिस ऑफ दिस, दे हैव गिवन द मोस्ट एक्सेप्टेड सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन एंड दैट इज द फाइव किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ठीक है, आर एच व्हाइट टेकर वाज द पर्सन हु हैज गिवन दिस सिस्टम इन द ईयर 1969. ही प्रपोज्ड दिस सिस्टम एंड उसमें उसने क्या बोला कि हमारे पास फाइव किंगडम्स हैं. ठीक बेटे, फर्स्ट किंगडम जो है वो किंगडम मोनेरा है, जिसके अंदर प्रिमिटिव प्रोक्रियोटिक ऑर्गेनिजम्स आती हैं. और उसके बाद थोड़ा सा एडवांस किंगडम आता है विच इज नोन एज द किंगडम प्रोटिस्टा, और उसके अंदर यूक्रियोटिक ऑर्गेनिजम्स को रखा गया है. देन वी हैव किंगडम विच कंटेन्स द हेटरोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स, नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स एंड दैट इज किंगडम फंजाई. एंड लास्ट टू किंगडम्स वर द सेम दैट वर देयर इन द टू किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बूथ एंड दैट इज किंगडम प्लांटी एंड किंगडम एनिमेलिया. ओके बेटे, तो सी हियर आई हैव रिटन ऑल द पॉइंट्स
And the main criteria that is generally accepted by this scientist is a cell structure. उसने cell का structure consider किया कि cell prokaryote है कि eukaryote है. ठीक है बेटे, body organization जो है उसको उसने consider किया. ठीक है, what kind of body that particular plant or animal species have. अगर हम algae की बात करते हैं तो algae के अंदर thallus like body होती है. ठीक बेटे, अगर हम ब्रायोफाइट की बात करते हैं तो आप कह सकते हो कि ब्रायोफाइट जो है वो थोड़े से एल्गी से एडवांस है. ठीक है, बेशक उसके अंदर भी थैलस लाइक बॉडी है, बट यू कैन से दैट दिस सम ऑफ द डिफरेंशिएशन इज देयर इन दिस थैलॉइड लाइक बॉडी. ठीक है, तो जब भी आप ब्रायोफाइट की बात करते हो ना, आप कहते हो कि इसमें रूट लाइक, लीफ लाइक, स्टेम लाइक जो है स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है. थोड़ा सा एडवांस हम आप जाते हैं, अगर टेरिडोफाइट्स की आप बात करते हो तो टेरिडोफाइट में आप प्रॉपर तरीके से दोनों ही फेसेस नजर आते हैं. गैमेटोफिटिक फेस इज ऑल्सो देयर, स्पोरोफिटिक फेस इज ऑल्सो देयर. ठीक है बेटे, ये टर्म्स आपके लिए न्यू हो सकती हैं. गैमेटोफाइट एंड स्पोरोफाइट क्या होती हैं, बस आप इतना याद रखेंगे कि हर एक प्लांट स्पीशीज जो है ना उसकी लाइफ साइकिल में टू स्टेजेस आते हैं. ठीक है, देयर आर टू स्टेजेस इन द लाइफ साइकिल ऑफ एवरी प्लांट स्पीशीज. वन इज द गैमेटोफिटिक फेस एंड अनदर इज द स्पोरोफिटिक फेस. तो गैमेटोफिटिक फेस में पर्टिकुलर प्लांट्स जो हैं उसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का डेवलपमेंट होता है और वो गैमेट्स बनाते हैं. ठीक है, जब गैमेट फ्यूज हो जाते हैं, जायगॉट बनाते हैं, तो जायगॉट जब जर्मिनेट करता है ना तो उससे स्पोरोफिटिक फेस प्लांट का स्टार्ट होता है. ठीक है, घबराना नहीं है, मैं इसके बारे में और डिटेल में बताऊंगी जैसे आगे बढ़ेंगे. मोड ऑफ न्यूट्रिशन मैंने अभी आपको बता दिया कि ऑटोट्रॉप है कि हीटरोट्रॉप है. अगर ऑटोट्रॉप है तो फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप है कि कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप है. इफ दे आर द हेटरोट्रॉप देन दे मे बी द होलोजाइट टाइप ऑफ न्यूट्रिशन, इट मे बी सैप्रोट्रॉफिक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन, इट मे बी पैरासिटिक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन और एनी अदर. ओके चिल्ड्रन, एंड अदर थिंग इज फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप. तो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप वी आर कंसर्न्ड विद द एवोल्यूशनरी हिस्ट्री ऑफ दैट पर्टिकुलर स्पीशीज फ्रॉम वेयर दैट स्पीशीज ओरिजिनेट एंड व्हाट आर द नियर बाय एंसेस्टर्स ऑफ दैट स्पीशीज. ओके चिल्ड्रन, सो हियर आई एम शोइंग यू वन टेबल दैट इज ऑल्सो प्रेजेंट ऑन पेज नंबर 17 ऑफ योर एनसीईआरटी बुक. सो हियर आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द फाइव किंगडम्स. ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन पॉइंट्स. तो देखो सेल टाइप के बेसिस पे इफ वी आर टॉकिंग अबाउट मोनेरियंस, तो मोनेरियंस जो है उसमें प्रोक्रियोटिक सेल्स होते हैं, प्रोटिस्टा में यूक्रियोटिक होते हैं, फंजाई में यूक्रियोटिक होते हैं बेटे, प्लांटी और एनिमेलिया जो है उसमें भी यूक्रियोटिक सेल होते हैं. ठीक है, अगर हम सेल वॉल की बात करते हैं तो इनकेस ऑफ मोनेरियंस जिसमें जनरली बैक्टीरियाज ये सारे आ जाती हैं, तो उसमें नॉन सेलुलोसिक सेल वॉल होती है, सेलुलोज से नहीं बनी होती. And what are the components of this cell wall? It's generally made up of polysaccharide and amino acids. ठीक है, protista की अगर हम बात करें तो some of the protists they have cell wall. कुछ protists में cell wall present है, सभी में present नहीं है. ठीक है बेटे, fungi की अगर हम बात करते हैं तो fungi जो है उसके अंदर cell wall तो present है, but it is not made up of cellulose. वो एक fungal cellulose से बनी हुई होती है जिसको हम chitin कहते हैं. ठीक है, एंड प्लांटी की अगर हम बात करें तो उसमें सेल वॉल प्रेजेंट है, इट इज मेड अप ऑफ सेलुलोज. एनिमेलिया की अगर हम बात करते हैं तो आपको पता है कि एनिमल सेल्स के अंदर सेल मेम्ब्रेन्स होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है इंस्टेड ऑफ द सेल वॉल. ओके बेटे, एंड अदर थिंग इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. तो एज यू नो दैट इफ द प्रोक्रियोट्स दे आर प्रेजेंट इन मोनेरियंस, तो न्यूक्लियस उसमें वेल डिफाइंड नहीं होता, इसलिए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहाँ से आएगी, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज ऑल्सो एबसेंट. ठीक है, प्रोटिस्टा में न्यूक्लियस इज देयर, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस इज देयर, सो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज आल्सो देयर. ठीक है, इन केस ऑफ फंजाई अगेन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट, इन प्लांटी टू एंड इन एनिमेलिया टू न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट. नाउ रिगार्डिंग द बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, मोनेरियंस दे जनरली आर द प्रिमिटिव यूनिसेलुलर टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स. प्रोटिस्टेंट्स जो है उसमें भी यूनिसेलुलर यूक्रियोटिक ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं. ओके बेटे, पर फंजाई की अगर हम बात करें तो उसमें यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म से लेकर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स आ सकते हैं, या समटाइम्स द लूज एग्रीगेट ऑफ द सेल्स आर ऑल्सो प्रेजेंट इन द फंजाई. ओके, इफ वी आर टॉकिंग अबाउट प्लांटी, देन प्लांटी हैव बोथ टाइप ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, सम ऑफ द ऑर्गेनिजम्स दे हैव टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, एंड इन सम ऑफ द ऑर्गेनिजम्स द एडवांस्ड ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज देयर. इन केस ऑफ एनिमेलिया वी फाउंड ऑल द टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ओके बेटे, now if we are talking about their mode of nutrition, then monerians they are generally autotrophic, they may be chemo or photosynthetic autotrophs.
and sometimes when the conditions they are not favorable, so these monarians they are heterotrophic also. ठीक है, अगर उनके हैबिटेट में अबंडेंस ऑफ फूड नहीं है, वो रॉ मटेरियल नहीं है जिससे वो फूड तैयार कर सकते हैं, तो उस केस में वो हेटरोट्रॉफ की तरह भी बिहेव करती हैं, तब वो सैप्रोफिटिक भी हो सकती हैं और पैरासिटिक भी हो सकती हैं. ठीक है, मोनेरा की बात कर रही हूँ मैं. देन प्रोटिस्टा की अगर हम बात करें तो प्रोटिस्टेंट्स दे मे बी ऑटोट्रॉफिक एंड हेटरोट्रॉफिक बोथ. ठीक है, और अगर वो ऑटोट्रॉफिक हैं तो वो फोटोसिंथेटिक हो सकते हैं, और अदरवाइज अगर कंडीशन आर नॉट फेवरेबल इन द हैबिटेट देन दे आर द हेटरोट्रॉफिक. Another is fungi. If we are talking about fungi, then you know that the chlorophyll pigment is not present in fungi. They are the colorless type of fungi. Okay, you can say their mycelium didn't have any kind of pigment, so photosynthesis is not there. They are the heterotrophs. So you know that generally fungi जो होते हैं वो हमें decomposing organisms के ऊपर grow करते हुए नजर आते हैं. ठीक है, तो ये generally saprophytic भी हो सकते हैं और parasitic भी हो सकते हैं. ठीक बेटे, अगर वो सैप्रोफिटिक है इसका मतलब वो डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स पे ग्रो कर रही है फंगल स्पीशीज, और अगर वो पैरासिटिक है इसका मतलब वो होस्ट ऑर्गेनिज्म पे ग्रो कर रही है. ठीक है, तो फंजाई यहाँ पे पैरासाइट है और होस्ट जो है उसकी बॉडी से ड्रॉ न्यूट्रिशन. एंड अदर इज प्लांटी, तो प्लांटी के अंदर हमेशा ऑटोट्रॉफ्स होंगे, दे आर फोटोसिंथेटिक इन नेचर. और एनिमेलिया जो है वो हमेशा हेटरोट्रॉफ्स होते हैं, दे हैव वाइड रेंज ऑफ मोड ऑफ न्यूट्रिशन, इट मे बी होलोजोइक, सैप्रोफिटिक. ओके बेटे, तो ऑल ऑफ दिस कम्स अंडर एनिमेलिया. तो दिस इज अ ब्रीफ लेआउट ऑफ द फाइव किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ओके बेटे, यहाँ तक सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है? हाँ जी बेटे, दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? शैल आई प्रोसीड? Yes, ma'am. Okay, बेटे. अगर आपको लगता है कि स्पीड ज्यादा है तो आप मुझे बोल सकते हैं, हम बड़े आराम से करेंगे. कोई टेक्निकल टर्म आपको समझ नहीं आती है, यू कैन टेल मी ऑन द स्पॉट. ठीक है, सो दैट आई कैन इलेबोरेट दैट टर्म. ओके बेटे, सो देयर इज सम पैराग्राफ्स दैट आर गिवन ऑन पेज नंबर 17. ठीक है, एंड उसके अंदर उसने थोड़े से आपको ना एग्जाम्पल दिए हैं, जिसमें आपको टू किंगडम सिस्टम का मैंने आपको बताया था कि द वन ऑफ द मेजर डीमेरिट ऑफ द टू किंगडम सिस्टम इज कि यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स दे आर पुट टुगेदर. तो देखो, देयर इज वन एल्गी एंड इट्स नेम इज क्लमाइडोमोनस. ठीक है, एंड देयर इज वन एंड अदर एल्गी एंड इट्स नेम इज स्पायरोगायरा. ठीक है, तो क्लमाइडोमोनस एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, स्पायरोगायरा जो है वो जो है कहते हैं कि उसके कंपेरिजन में थोड़ी सी एडवांस है. तो दोनों को एक साथ रखा हुआ था टू किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में. अनदर इज द ऑटोट्रॉफ्स एंड द हेटरोट्रॉफ्स, दे आर आल्सो पुट टुगेदर. ठीक है, जैसे उसने प्लांट्स के साथ ही किसको रख दिया था पहले, फंजाई को भी रख दिया. तो आपको पता है कि प्लांट्स जो है वो ऑटोट्रॉफिक है, सो दे कैन प्रिपेयर देयर ओन फूड. देन हाउ द फंजाई इज सिमिलर टू देम, फंजाई इज आर टू हेटरोट्रॉफ. ठीक है, तो ये एक बड़ी डीमेरिट हुई. अनदर थिंग इज कि अगर हम उनकी सेल वॉल भी देखें ना, तो प्लांट्स के अंदर सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज, बट इन केस ऑफ फंजाई द सेल वॉल इज मेड अप ऑफ काइटन. सो दिस आल्सो डिफर्स, सो वी कैन नॉट पुट फंजाई अलोंग विद द प्लांट्स अंडर किंगडम प्लांटी. सो दिस इज अ बिग डिसएडवांटेज. अनदर थिंग इज कि सम ऑफ द मेंबर्स व्हिच आर अर्लियर पुट इन किंगडम मोनेरा, कुछ मेंबर्स जिनको कि किंगडम मोनेरा के अंदर रखा गया था उनमें यूकैरियोटिक सेल्स भी प्रेजेंट, तो फिर उनको वहां से निकाल कर किंगडम मोनेरा से किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर डाला गया. ठीक बेटे, इसके अलावा कहते हैं कि एक हमारे पास एल्गी थी क्लमाइडोमोनस एंड क्लोरेला, दोनों ही एल्गीज जो हैं उनको प्लांटी के अंदर रखा गया था, पर थोड़ी सी वेरिएशंस थी. ठीक है, किंगडम प्रोटिस्टा में उसको जो है अर्लियर जो है उसको एल्गीज जो थी उनको प्लांटी के अंदर रखा गया था, पर बाद में ये देखा गया कि जो क्लमाइडोमोनस एंड क्लोरेला एल्गी है ना, उनके अंदर काफी सारे फीचर्स जो हैं वो किंगडम प्रोटिस्टा के साथ मैच करती हैं, तो फिर उनको किंगडम प्लांटी में से निकालकर क्लमाइडोमोनस एल्गी और क्लोरेला एल्गी जो है उसको किंगडम प्रोटिस्टा में डाला गया. ओके बेटे, तो दीज आर सम ऑफ द डीमेरिट्स दैट आर एसोसिएटेड विद द टू किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. सो नाउ आई एम प्रोसीडिंग द फर्स्ट that comes under the five kingdom system of classification. This is the first kingdom of five kingdom system of classification. And that is Kingdom Monera. ठीक है बेटे, एक छोटा सा पैराग्राफ दिया हुआ है इन द न्यू बुक, न्यू एनसीईआरटी बुक, जिसमें आपको ये बताया हुआ है कि फाइव किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के बाद
ठीक है, वन एंड अदर सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन वॉज रिसेंटली इंट्रोड्यूस्ड बाय द साइंटिस्ट and this is the sixth kingdom system of classification, though it is not elaborated in detail in our NCERT book, but when you study in your higher classes you will see this sixth kingdom system of classification also. So usme bas aapne abhi tak itna yaad rakhna hai ki kingdom monera jo hai usi ke aage do aur jo hai unhone partition kar diye hain, aur is tarah se hamare paas five kingdom system jo hai usme kingdom monera jo hai usko do aur मतलब मोनेरा से एक और किंगडम निकाल दिया है. मतलब कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो ट्रूली मोनेरियंस नहीं है, उसको एक सेकंड किंगडम के अंदर रखा गया है. व्हाटएवर नेम इज गिवन टू दैट किंगडम इज नॉट रिसेंटली डिस्क्लोज्ड, सो दैट कम्स अंडर द सिक्स्थ किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ठीक है बेटे, तो सर्च फॉर द सिक्स्थ किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन फॉर योर जनरल नॉलेज. आई एम प्रोसीडिंग विद द नेक्स्ट वन, दैट इज किंगडम मोनेरा. So here I have shown you the pictures of so many bacterial species that comes under this kingdom. So bacteria, they are actually the sole member of this kingdom. Okay, mostly isme bacteria aati hain. And what is the special thing about these bacteria? They are actually the microorganisms. Okay, you are not able to see these bacteria by your naked eye. आप अपनी naked eye से उन्हें नहीं देख सकते हैं. They can be generally observed by microscope only. So they are the microorganisms. And another thing is they are cosmopolitan in nature, means these bacteria they are found everywhere. ठीक है, चाहे air की बात करते हो आप, चाहे आप land की बात करते हो, soil का अगर एक lump आप अपने हाथ में ले लेंगे तो उसमें millions of bacteria होंगे. तो कहते हैं कि bacteria हर तरह के habitat में रह सकते हैं. ठीक है, harsh climatic conditions में भी वो easily जिंदा रहते हैं. And hundreds of bacteria are found when you take a lump of soil in your hand. Another thing is they are very much adapted to adverse kind of conditions. They are found easily in the extreme habitats such as hot spring. ठीक है, ऐसे hot springs whose temperature may be above 100 degrees Celsius, their bacteria can easily live. Another thing is deserts जो होते हैं वहां पे भी हमें bacteria मिल जाती हैं. ठीक है, जहां का temperature बहुत high हो सकता है, snow covered mountains पे we can easily found the bacteria even in deep oceans, the bacteria can easily survive. Okay, बेटे, and अब कहते हैं कि most of the bacteria, they are generally that type of organisms which have, you can say they are parasitic in nature. ठीक है, तो generally they are causing disease in the living beings. So bacteria जो है, they can be classified into four groups on the basis of the shape of their cells. ठीक है, बैक्टीरिया जो है उनको हम चार ग्रुप्स के अंदर रख सकते हैं उनकी सेल की शेप की वजह से. तो दोस बैक्टीरिया विच आर जनरली स्फेरिकल इन नेचर, देखो यहाँ पे पिक्चर में ये वाले बैक्टीरिया स्फेरिकल है. ठीक है, तो दीज बैक्टीरिया दे जनरली कम इन द कोकस शेप. इन बैक्टीरिया को हम कोकस कहते हैं जो स्फेरिकल होते हैं. इसके अलावा कहते हैं कि बैक्टीरिया दे मे बी रॉड शेप. ठीक है, देखिये यहाँ पे रॉड शेप बैक्टीरिया हमें नजर आते हैं. तो दीज बैक्टीरिया आर द वेसिलस टाइप ऑफ बैक्टीरिया जो रॉड शेप होते हैं, और जो कॉमा शेप बैक्टीरियाज होते हैं. ठीक है, जैसे हम इंग्लिश के अंदर कॉमा लगाते हैं, पंक्चुएशन मार्क है, तो जो कॉमा शेप बैक्टीरियाज हैं दे कम्स अंडर द विब्रियम. ठीक है, इसे विब्रियो कहते हैं. जैसे कॉलरा का जो बैक्टीरिया है उसका नेम है विब्रो कॉलरे, तो ये एक कॉमा शेप बैक्टीरिया है. और कुछ बैक्टीरियाज जो है वो स्पायरल शेप के होते हैं. ठीक है, स्पायरल शेप बैक्टीरिया, सी दिस पिक्चर, स्पाइरल शेप बैक्टीरिया, जैसे एक रस्सी होती है, एक रोप होती है ना, तो उसके दो बैंड्स एक दूसरे के ऊपर गुंथे हुए होते हैं, उस तरह के जो बैक्टीरिया हैं स्पाइरल शेप के. ठीक है, जैसे डीएनए की शेप है, दे आर द स्पिरलम. तो फोर टाइप ऑफ बैक्टीरिया आर देयर, स्पेरिकल बैक्टीरियाज आर कोकस, रॉड शेप बैक्टीरियाज आर वेसिलस, कॉमा शेप बैक्टीरियाज आर विब्रियो, एंड स्पाइरल बैक्टीरियाज दे आर स्पिरलम. ओके बेटे, अब वो कहते हैं कि बैक्टीरियल सेल, दो इट लुक्स वेरी सिंपल, बैक्टीरियल सेल आपको बहुत सिंपल दिखाई देता है, बट इट इज अ कॉम्प्लेक्स वन इन बिहेवियर. ठीक है, बैक्टीरियाज बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं अपने बिहेवियर में. तो बैक्टीरियाज दे जनरली हैव, ठीक है, एन एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी. ठीक है, अकॉर्डिंग टू द वेरियस मेटाबॉलिक रिएक्शंस दैट आर अकरिंग इन देयर बॉडी, दे आर शोइंग अ वाइड रेंज ऑफ मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी. तो मोस्ट ऑफ दीज बैक्टीरियाज, out of these bacteria, some of the bacteria they are autotrophic one. This means they are able to synthesize their food. ठीक है, ये अपना food prepare कर सकते हैं with the help of inorganic substrates.
ठीक है, तो वट एवर इनऑर्गेनिक सब्सटेंस आर प्रेजेंट इन देयर हैबिटेट फ्रॉम दैट दे कैन इजिली प्रिपेयर देयर फूड. अनदर थिंग इज दे मे बी फोटोट्रॉपिक ऑटोट्रॉप्स, ठीक है, इधर दे आर डूइंग फोटोसिंथेसिस इन द प्रेजेंस ऑफ यू कैन से लाइट, then they are known as photosynthetic autotrophs, otherwise they may be chemosynthetic autotrophs. If they are using certain chemicals for doing photosynthesis, then they are known as the chemosynthetic autotrophs. Okay, bete? So majority of the bacteria, they are generally heterotrophic in nature. This means they depend on other organisms for obtaining their food. So sometimes they draw their nutrition from the dead organic matter, ठीक है, of your food. तो कई बार जो है डेड ऑर्गेनिक मैटर पे भी बैक्टीरिया जो है वो जनरली ग्रो करते हैं और अपना न्यूट्रिशन ड्रॉ करते हैं. ठीक है, तो हियर आई हैव रिटन ऑल द पॉइंट्स अबाउट दिस मोनेरियंस. व्हाटएवर इज गिवन इन योर बुक यू गो थ्रू दिस प्रेजेंटेशन. आई विल सेंड दिस प्रेजेंटेशन टू यू सून. ओके बेटे, तो प्रोसीडिंग विद द नेक्स्ट वन. थोड़ा सा बताऊंगी आर्की बैक्टीरियाज एंड यू बैक्टीरियाज. देखो आर्की बैक्टीरियाज आर दोज बैक्टीरियाज विच आर द प्रिमिटिव टाइप ऑफ बैक्टीरियाज and they come on the surface of earth during the evolution of the earth. ठीक है, when the earth gets separated from the universe, तो उस समय सबसे पहले अर्थ की सरफेस पे जो बैक्टीरिया हमें नजर आए थे, they are known as the archaea bacterias. So they are the primitive type of bacterias, okay? And उनका body organization भी बहुत ही पुराना है. And another very important thing is, as the conditions that are present on the primitive earth are the harsh type of conditions, so these bacterias they can easily proliferate under harsh habitats. ठीक बेटे, and यू bacterias के बारे में याद रखेंगे कि ये advanced type के bacterias हैं, true bacterias हैं, and they are adapted to the present conditions. ठीक, तो ये हम यू bacterias and archaea bacterias we will study about these later. तो यहाँ तक आ सारे student जो हैं इसको revise कर लेंगे. You have to revise the pages on the same day so that the syllabus will not be pending with you. Okay students?